हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू इंडियन कुजीन। आज मैं आपसे बहुत ही खास रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। आजकल हमारे सराउंडिंग्स में बहुत सारी बीमारियाँ फैल रही हैं और हमारे वेदर के कंडीशंस भी बहुत तेज़ी से चेंज हो रही हैं, जिसके चलते हमें बहुत सारी बीमारियों का फेस करना पड़ रहा है। तो आज मैं लाई हूँ एक घरेलू उपाय जिससे हमारी इम्यूनिटी सिस्टम जो है वो बहुत ही तगड़ी हो जाएगी और हम सारे बीमारियों से लड़ पाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की रेसिपी। यहाँ पे मैं पहले 2 कप पानी लूँगी, जिसे उबलने के लिए छोड़ दूँगी। और जब तक ये पानी उबलती है तब तक हमारे जो मसाले हैं वो हम रेडी कर लेते हैं। मैंने यहाँ पे बहुत सारे मसाले लिए हैं। उसमें से एक है अदरक, इलायची, लौंग, दालचीनी, गोलमरीच। इन सारों को इसमें डालकर अच्छे से कूट लूँगी। तो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे जो तुलसी पत्ते हैं और तेज पत्ता है और जो मिश्री लिया है उसको मैं नहीं कूटूंगी, बाकी सारी चीज़ों को कूटूंगी। तो दोस्तों, यहाँ पे मैं बस 1 कप चाय बना रही हूँ। अगर आपको ज़्यादा बनानी हो तो इसी प्रोपोर्शन में बढ़ा लीजिएगा सारी चीज़ों को। हमने सारे मसाले को अच्छे तरीके से कूट लिया है। अब इसको मैं खौलते हुए पानी में ट्रांसफ़र कर लूँगी। और सबसे बड़ी इम्पॉर्टेंट चीज़ दोस्तों, मैं जितनी क्वांटिटी में ये सारे मसाले ले रही हूँ वो सारे मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में क्वांटिटी को बता दूँगी, आप जाके चेक कर लीजिए प्लीज़। अब मैं इस चाय में बाकी सारे जो चीज़ थे, तुलसी पत्ते और तेज पत्ता, मिश्री, वो सबको भी डाल दूँगी। यहाँ पर मैंने जो तेज पत्ता लिए हैं इसको हाफ पीसेस में तोड़ लेंगे। अब मैंने यहाँ पर जो मिश्री लिया है ये ऑप्शनल है, अगर आप चाहें तो ले सकते हैं या फिर नहीं भी ले सकते हैं। इन सारी चीज़ों को एक बार अच्छे से मिला लेंगे। तो दोस्तों, मैंने जो यहाँ पे इतनी सारी इंग्रेडिएंट्स लिए हैं, तुलसी के पत्ते और इलायची, दालचीनी, ये सारी चीज़ें हमारे हेल्थ के लिए बहुत ही लाभकारी है और हमें बीमारियों से लड़ने की ताकत भी देती है। अब इसे हम धीमे आंच पे 10 मिनट तक ऐसे ही छोड़ देंगे। और ये जो पानी मैंने यूज़ किया था 2 कप, ये 1 कप में जब तक ना बदल जाए तब तक हम ऐसे ही उबलने देंगे। तो दोस्तों, आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारी जो चाय है वो हाफ में बदल चुकी है। तो अब इसको हम ऑफ कर लेंगे। हमारे जो मसाले थे वो अपने एक्सट्रैक्ट को पानी में अच्छी तरीके से छोड़ चुकी है। अब हम इसको स्ट्रेनर के मदद से स्ट्रेन कर लेते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर और 2-3 इंग्रेडिएंट्स हैं जिसे हम मिलाकर इसको सेवन कर लेंगे। अब इसमें मैं 1 चम्मच हनी डालूंगी और हाफ नींबू का रस भी ऐड कर लूंगी। दोस्तों, यहाँ पे नींबू का रस जो है वो इम्यूनिटी को बहुत ही तेजी से बढ़ाता है। तो बन गई हमारी चाय। ये चाय जो है दिन में 3 बार यूज कीजिएगा। ये चाय जो है हमारी इम्यून सिस्टम को बहुत ही जल्दी बूस्ट कर देती है। और आप सभी जानते हैं हमारी इम्यूनिटी सिस्टम जो है वो सारे बीमारियों से लड़ने की ताकत रखती है। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो एक लाइक ज़रूर कीजिए और आप मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। आपके सपोर्ट की मुझे बहुत ज़रूरी है।